ट्रैक्टर वाले हमारा धान पूरा जा हार्वेस्टर लगी थी चाली। चलो चलो भाई, तुम्हारा हुआ काम कंप्लीट। अब निकालो जल्दी से 2000 रुपए। पैसा तो दे भो 5 दिन बाद। मतलब काम कराओ अभी और पैसा दोगे 5 दिन बाद? नहीं यहाँ तो का करे। साले को हम बंद कर देंगे काम वाम करना सब।